रंग का उमंग का भंग का त्योहार है होली, और जिस समय पूरा देश इसे मना रहा है, पूरी दुनिया में अकेला त्योहार है विश्व के त्योहारों की परिकल्पना में जहाँ सब एक जैसे हो जाते हैं, तो श्वेता श्वेत वर्णी ज्यादा अच्छी नहीं लग रही। हाँ। सप्तरंगी श्वेता ज्यादा अच्छी लगेगी मुझे लगता है। ये सारे कैसे दिख रहे हैं आपको अभी? ये सब तो एक ग्रुप हो गए हैं, शंकर जी के बराती हैं। बनारस में शंकराचार्य के तप की भूमि है, कबीर की भूमि है, तुलसी की भूमि है, मदन मोहन मालवीय की भूमि है, चंद्रशेखर आजाद ने अध्ययन किया है, और इस गंगा की सदानीरा ने, इस गंगा की धारा ने एक तरफ उठती हुई मणिकर्णिका की शाश्वत लपटें देखी हैं और दूसरी तरफ सरसों के पीले फूल देखे हैं, और मृत्यु और जीवन की साक्षी गंगा के किनारे हम लोग हैं। हाँ। इससे बेहतर क्या हो सकता है? इससे बेहतर थोड़ा सा और हो सकता है? इससे बेहतर हो सकता है कि लोक रंग इसमें डाला जाए, फूल इसमें डाला जाए। देखिए, होली मतलब ब्रज की होली, कन्हैया और राधा की होली, जिसमें राधा अपनी सखियों के साथ एक काम विजेता को अपने घर में बंधक बना लेती हैं। होली मतलब अवध की होली, जहाँ सदा शालीन दिखने वाले मर्यादा पुरुषोत्तम राम भी होली में जब होली खेलते हैं तो पूरा लोक गा उठता है कि होली खेले रघुवीरा, अवध में होली खेले रघुवीरा। तो मुझे लगता है कि लोक रंग के लिए, लोक का स्वर बिखेरने के लिए मालिनी अवस्थी से बेहतर नाम नहीं हो सकता। उन्हें एक बार आप आमंत्रित कर दीजिए। मालिनी अवस्थी का स्वागत कीजिए। अरे गौरा के भीजला चीर हो, अरे खेलता भीजली बदनिया, औरी अभी खेलता भीजली बदनिया, केरंगा औरी अभी अरे खेलता भीजली बदनिया, सनमुरारी संग राधिका जी खेल पर्वत ऊपर माजा शंकर जी लैले, गौरा के भीजल चीर हो, गौरा के भी जल चीर हो, अरे खेलता भी जली बदनिया, औरी अबीर खेलता भी जली बदनिया, केरंगा औरी अबीर खेलता भी जली बदनिया, केरंगा औरी अबीर खेलता भी जली बदनिया, अरे मड़ई महल दोनों एक हुई जाए, और राजा और रंग दोनों एक हुई जाए, ऐसो रंग जमे जब कहे कोई भाग और धमार, और आज तो ऐसन माहौल जमा है बाबा की काशी में, केरंगा औरी अबीर खेलता बिजली बदनिया, केरंगा औरी अबीर खेलता बिजली बदनिया, अर खेलता बिजली बदनिया, अर खेलता बिजली बदनिया। बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद मालिनी जी, अद्भुत आपने लोक रंग जमा दिया।